अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जबरान ख़ान और आप देख रहे हैं ईगर साहब। तो हम हैं पाकिस्तान में और जा रहे हैं नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ। आपको दिखाते हैं कि नॉर्दर्न एरियाज़ की ब्यूटी और पाकिस्तान की ब्यूटी है। यहाँ पे आप भी विज़िट करें, आपको दिखाते हैं। लेट्स सी द ब्यूटी ऑफ पाकिस्तान। तो गाइस वी आर हेयर, यहाँ पे टनल है हमारी कड़मंग टनल और हम जा रहे हैं इस वक्त हाकोट की जानब। और यहाँ की ब्यूटी आप चेक कर सकते हैं गाइस। ये है हमारी गाड़ी, भाई मेरे गाड़ी में बैठे हुए हैं और ब्यूटी चेक करें। हैव अ लुक गाइस, ब्यूटी ऑफ द पाकिस्तान। और हम इस वक्त मोटरवे पे हैं और ये टनल क्या ज़बरदस्त, ब्यूटीफुल, बहुत ही खूबसूरत किस्म का रोड बनाया हुआ है और आपको यहाँ का नज़ारा करवाते हैं। हैव अ लुक गाइस, ये पानी, ये पहाड़, ये दरख्त, ग्रीनरी, ये सिर्फ आपको पाकिस्तान में ही मिल सकते हैं।
गाइस हम पहुंच चुके हैं बटल के बाज़ार में और यहाँ पे हमने खाना है कबाब, सरहद कबाब के नाम से और मशहूर कबाब। भाई मेरे यहाँ पे लेके आए हैं हम और टेस्ट करते हैं यहाँ का कबाब कैसा है और आपको भी बताते हैं साथ में। तो गाइस हम वेट कर रहे हैं, कबाब का ऑर्डर दे चुके हैं और वेट हो रहा है यहाँ पे। ये मेरे बड़े भाई ज़िशान भाई, साथ मेरा छोटा भाई फैज़ान और ये हैं हम और ये है हमारी गाड़ियाँ और हम कर रहे हैं वेट कबाब का। कबाब का तो वेट हो ही रहा है, साथ में आपको दिखाते हैं यहाँ की आबादी और यहाँ के प्यारे प्यारे नज़ारे। ये बच्चे खेल रहे हैं यहाँ पे, पतंग उड़ा रहे हैं और ये है घर, खूबसूरती चेक करें यहाँ की। तो गाइस आपको एक गॉसिप भी सुनाते हैं साथ साथ। जो भी पाकिस्तानी है यहाँ पे उसको मिलते हैं 25,000 रुपये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के और सारे यहाँ पे बैठे हुए वेट कर रहे हैं। इवन जो पाकिस्तान में हैं या जो बाहर हैं उनको भी मैसेज जाता है कि आपके 25,000 रुपये भी आ चुके हैं और आगे रिसीव कर लें। और उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो वहाँ से टिकट बुक करवा के आएँ बेनज़ीर इनकम के 25,000 रिसीव करने के लिए। लेकिन यहाँ के लोग ये देखें लाइन्स में बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं अपने पैसों का। गाइस कबाब आ चुका है, आपको दर्शन करवाते हैं कबाब का। गाइस कबाब खा लिया हमने और जा रहे हैं अभी वापस रास्ते में। और बड़ा अमेजिंग कबाब था, डिलीशियस था, बहुत ही मज़े का कबाब था। और आपसे भी हम यही कहेंगे आए यहाँ पे बटल का कबाब, इछड़ियाँ जगह हैं वहाँ का कबाब बहुत ही मज़ेदार और ख़ालिस कीमा, फ्रेश कीमा, बड़ा ही मज़ेदार, बहुत ही मज़ा आया। तो हम जा रहे हैं वापस, मिलते हैं आपको भी रास्ते में, दिखाते हैं कि क्या हो रहा है और कैसे नज़ारे हैं पाकिस्तान में। ये था आज का व्लॉग और आपको आज हमने घुमाया बटल। और ऐसी मज़ीद वीडियोस के लिए, ऐसी मज़ीद जगह, खूबसूरत जगह देखने के लिए इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और मज़ीद ऐसी वीडियो आपको दिखाते रहेंगे इंशाल्लाह। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। सी यू, टेक केयर, बाय बाय।